स्कूल जाने के लिए बच्चों को पार करना पड़ा नदी। तो आप पूरा वीडियो देखना, उसके बाद चैनल को सब्सक्राइब करना। तो ये तस्वीर मध्य प्रदेश के सिंगरौली की बताई जा रही है। लगातार बारिश के बाद नदी नाले उफान पर हैं। इसके बावजूद भी बच्चे स्कूल जाने के लिए बहुत ही ज्यादा परेशान हैं। बच्चों को स्कूल पहुंचाने के लिए स्थानीय लोगों ने मदद करी बच्चों की, लेकिन हालात बेहद खतरनाक हैं। तो आप कमेंट में करके बताओ आपकी क्या राय है।